मूवीज में साउंड इफेक्ट्स कैसे बनाए जाते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहले मूवीज में गन रिलोड की आवाज निकालनी हो तो ये दरवाजे के लॉक को इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट आपने डायनासोर की आवाज तो सुनी होगी, पर ये डायनासोर की असली आवाज नहीं बल्कि इसे बनाने के लिए इन्होंने हाउलर मंकी की आवाज, लायन के दहाड़ने की आवाज और लियोपर्ड की आवाज जैसे कई जानवरों की अलग अलग आवाज को मर्ज कर देते हैं और एडिटिंग की मदद से इसे इतना खतरनाक बना देते हैं। नेक्स्ट जब घोड़े के भागने की आवाज बनानी हो तो ये नारियल को इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट मूवीज में लेजर गन के चलने की आवाज इस तरह बनाई जाती है।